पीके टेक्निकल वन में आप सभी को स्वागत है गाइस। जैसे कि देख रहे हो ये साइकिल डिस्क ब्रेक का साउंड का प्रॉब्लम हो गया है। इस साइकिल का नॉइस का जो प्रॉब्लम है ब्रेक का, वो कैसे सही होगा, आज हम इस वीडियो में आप सभी को फुल डिटेल से अच्छे से बताएंगे। चलिए देर ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। पहले तो वायर वाला ये नाट को पहले लूज करके ये वायर को निकाल लेंगे। इस तरह निकाल लेना है और ये दोनों नाट खोल के दिखाते हैं अंदर क्या प्रॉब्लम हुआ है। खुल चुका है और ये बीच वाला नाट को नहीं खोलना है, ये दोनों नाट को खोलेंगे तो ये जो डिस्क पैड हम निकाल लेंगे। दोनों नाट को लूज करके खोल लेंगे। नाट और सर जितना खोलोगे गाइस, सही से इसको नाट और सर को संभाल के रखना। खो जाएगा तो और प्रॉब्लम हो जाएगा ब्रेक लगाने में। सो गाइस देख सकते हो ब्रेक पैड कितना ब्लैक हो चुका है ऑयल गिरने से। इस दोनों पैड ब्लैक हो चुका है गाइस। इस ब्लैक पैड को हम किस तरह क्लीन करेंगे, आज हम इस वीडियो में आप सभी को दिखाएंगे और बताएंगे कैसे क्लीन करना है। मग में पानी मिला के डिटर्जेंट पाउडर घोल चुके हैं गाइस, और आप सब शैम्पू भी यूज कर सकते हो डिस्क पैड को क्लीन करने के लिए। डिस्क पैड को क्लीन करने के लिए हम ब्रश का यूज करेंगे। ब्रश से सही से इसको क्लीन कर लेंगे डिस्क पैड को। और आप सभी टूथब्रश या ऐसी ब्रश से भी क्लीन कर सकते हो। डिस्क पैड को सही से क्लीन कर लेंगे। कैलिपर को भी हम सही से क्लीन कर लेंगे। ब्रश से सही से कैलिपर का चारों तरफ क्लीन पहले कर लेते हैं गाइस। अच्छे से कैलिपर और डिस्क पैड को क्लीन कर लेना है गाइस। और उसके बाद साफ पानी से कैलिपर और डिस्क पैड को धो लेना है। हम धो लेते हैं, फिर आगे की प्रोसेस आप सभी को दिखाते हैं और बताते हैं। धोने के बाद कैलिपर और डिस्क पैड को अच्छा कपड़ा से पोंछ लेना है। जो पानी वगैरह और ऑयल वगैरह है वो सूख जाएगा, निकल जाएगा। डिस्क पैड और कैलिपर को पोंछने के बाद क्या करना है गाइस, डिस्क प्लेट को भी सही से हम क्लीन कर लेंगे। ऑयल वगैरह जितना रहेगा दोनों तरफ इसको सही से पानी में डिटर्जेंट पाउडर मिला के डिस्क प्लेट को भी हम सही से क्लीन कर लेंगे। जो ऑयल वगैरह रहता है डिस्क प्लेट में, इस वजह से रोटर नॉइस का और साउंड का प्रॉब्लम होता है। और डिस्क प्लेट को हम इसलिए सही से क्लीन कर देंगे। जो साउंड वगैरह है, नॉइज़ वगैरह, वो
ना हो। डिस्प्ले में ब्रश मारने के बाद क्या करना है गाइस, साफ पानी में डिस्प्ले को सही से धो लेना है। जो ऑयल वगैरह रहता है वो निकल जाएगा। उसके बाद क्या करना है गाइस, आगे की प्रोसेस आप सभी को दिखाते। अच्छा सा कॉटन कपड़ा लेके डिस्प्ले को सही से हम पोंछ लेंगे। कॉटन कपड़ा की मदद से डिस्प्ले का दोनों तरफ सही से पोंछ लेना है गाइस। ऑयल वगैरह और पानी वगैरह जो रहता है उसको सुखा लेना है। आप सभी टिश्यू पेपर भी यूज कर सकते हैं डिस्प्ले को पोंछने के लिए। हम सही से डिस्प्ले को पोंछ लेते हैं गाइस, और उसके बाद आगे की प्रोसेस आप सभी को दिखाते हैं और बताते हैं। डिस्प्ले को पहले हीट कर लेते हैं गाइस। इस तरह डिस्प्ले को हीट करके पैड में जो ऑयल वगैरह लगा हुआ है उसको जला लेना है। आप सब प्लास भी इस्तेमाल कर सकते हो डिस्प्ले को पकड़ने के लिए। हम हाथों से ही काम चला लेंगे। दोनों डिस्प्ले को सही से हीट कर लेना है गाइस। उसके बाद क्या करना है गाइस, सैंड पेपर लेके डिस्प्ले को सही से आहिस्ते आहिस्ते रगड़ लेंगे। जो ब्लैक सा ऑयल वगैरह डिस्प्ले में लगा हुआ है इसको हम रिमूव कर लेंगे। दोनों पैड को इस तरह रगड़ के क्लीन कर लेना है गाइस। जो ऑयल वगैरह रहता है वो रिमूव हो जाएगा और ज़रा सा ब्लैक सा कोई चीज़ रह गया है। इसके बाद क्या करना है गाइस, आगे की प्रोसेस आप सभी को दिखाते हैं और बताते हैं। कैलिपर का डिस्प्ले जिस तरह हम खोला था उसी तरह हम सही से डिस्प्ले को लगा लेंगे। कैलिपर का डिस्प्ले को सही से लगाना है गाइस। पहले नीचे वाला लगा लेंगे और इसका जो डिस्प्ले का क्लिप है, क्लिप को सही से बैठाना है गाइस। और दूसरा डिस्प्ले को भी हम सही तरह लगा लेंगे। और डिस्प्ले सही से बैठाने के बाद गाइस और इसका कवर को सही से भी लगा लेना है। और 5 नंबर एलन की जो बोल्ट है उसको भी सही से लगा लेना है। सीधा थ्रेड का होता है। दोनों एलन की बोल्ट को सही से लगाने के बाद दोनों नाट को 5 नंबर एलन की मदद से फुल टाइट कर देंगे गाइस। उसके बाद आगे की प्रोसेस आप सभी को दिखाते हैं। बिल्कुल डिस्प्ले वर्क कर रहा है। इस तरह कैलिपर को हम खोला था उसी तरह सही से लगा लेंगे कैलिपर को। कैलिपर का साइड वाला जो नाट है उसका औसर जो रहता है, ऊपर वाला तो औसर का उतना फर्क नहीं पड़ता है। अंदर वाला औसर बहुत ही ध्यान से लगाना है गाइस। किसी में 2 रहता है, किसी में 1 रहता है, किसी में 3 रहता है। उसको सही से देख के लगा लेना है नाट औसर को। ऊपर वाला नाट को हम लगा चुके हैं गाइस, और नीचे वाला नाट को भी हम सही से हाथों की मदद से पहले टाइट कर देंगे। और 5 नंबर एलन की मदद से हम नीचे वाला नाट को भी सही से टाइट कर देंगे। दोनों नाट को फुल टाइट कर देना है गाइस, जो लूज ना रह जाए। दोनों नाट को नीचे वाला ऊपर वाला दोनों नाट को 5 नंबर एलन की मदद से फुल टाइट कर देना है गाइस। फुल नाट टाइट कर दिए हैं और वायर को भी हम जिस तरह खोला था
इसी तरह इसको खींच के ज़रा सा इस नट को टाइट कर देंगे। नट को देख लेते हैं कितना हुआ। ब्रेक तो हार्ड हो चुका है। बिल्कुल नॉइस का जो प्रॉब्लम था बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। देखो ज़रा से भी नहीं नॉइस का प्रॉब्लम आ रहा है। जिस प्रोसेस के साथ आप सभी को इस वीडियो में दिखाया उस प्रोसेस को अप्लाई करके आप सभी डिस्क ब्रेक का जो प्रॉब्लम है, नॉइस का प्रॉब्लम, साउंड का प्रॉब्लम, उस प्रोसेस को अप्लाई करके आप सभी सही कर सकते हो। सो दोस्तों, वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करना, शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। आधार दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, पास में बेल आइकन दबा देना। साइकिल से रिलेटेड नए वीडियो हम इस चैनल पे लाते रहते हैं। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।